दोस्तों अभी अभी मैं छत पर आया हूँ। अपनी मैंने मुर्गियों को दाना डाला है। देखें मौसम कितना अच्छा हो गया है। गर्मी से हमारे जानवर बड़े डिस्टर्ब थे। अभी मैंने इनको दाना डाला है, अपनी बकरियों को भी चारा डाला है। और ये मौसम देखें, बहुत ज़्यादा बादल आ रहे हैं। चलें शुक्र है। यहाँ पे तकरीबन पिछले एक हफ़्ते से बहुत ज़्यादा गर्मी पड़ रही थी। हमारे यहाँ बारिश भी नहीं हुई। कब से बारिश बताई थी लेकिन हुई नहीं थी। अभी चेक करें, बहुत अच्छा मौसम हो चुका है। अभी मैंने इनको ORS वाला पानी दिया है। ORS पानी मिक्स करके दिया है। गर्मी इतनी ज़्यादा थी, वो तो शुक्र है एकदम से मौसम इतना अच्छा हो गया। अभी थोड़ी देर में बारिश भी शुरू हो जाएगी। देखिए कितने शौक़ से पी रहे हैं ORS वाला पानी। जितनी गर्मी है परिंदे वैसे ही बड़े लोगों के जो है ना बड़े डिस्टर्ब हैं। और कुछ जानवर तो वैसे ही मर भी रहे हैं, इतनी गर्मी पड़ रही है। अब देखें ये फ़ीमेल भी चारा खा रही थी, वो पी के गया तो ये भी आ गई है। हालांकि ये पानी मैंने अंदर रखना था और इन्होंने मुझे रखने नहीं देना था, इसलिए मैंने इनको यहीं पे दे दिया। मैंने कहा पहले ये पी लें, इसके बाद मैं अंदर ले जा के रख दूँगा पानी इनका मैंने रख दिया है। और चारा देखते हैं, थोड़ा सा रह गया, बाकी तो ये खा चुके हैं सारा। फ़िलहाल ये नमक निकाल के हम इधर रख देते हैं, पहले अच्छी तरह ये खा लें। बस तो ये हम लूसन और मूंगी का मिसा, ये दोनों चीज़ें मिक्स करके डालते हैं। माशाल्लाह बड़े शौक़ से खाते हैं। और इनकी आप सेहत देख सकते हैं माशाल्लाह। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब दोस्तों। एक हफ़्ते की गर्मी बर्दाश्त करने के बाद एक हफ़्ते बाद हमें ये ऐसा मौसम मिला है। अब देखते हैं बारिश होती है या नहीं, क्योंकि हवा तो ठंडी चल पड़ी है। इनमें भी काफ़ी अब सुकून मिल गया हमारे परिंदों को भी और हमें। और अब देखते हैं क्या होता है, यहाँ पे बारिश होती है या नहीं। यार मौसम ठंडा है, अब मैंने सोचा अपने चूज़ों को भी हम दाना डाल दें। फीड जो है वो डाल देते हैं, क्योंकि मौसम ठंडा है तो खुशी से ये फीड भी खाएंगे। गर्म होती है ना फीड। ये भी बेचारे, इतनी गर्मी है कि छोटे चूज़ों ने भी मुंह खोला हुआ है। हालांकि इनको हीट चाहिए होती है, हीट इतनी ज़्यादा है चूज़ों को भी गर्मी लग रही है। आज तो माशाल्लाह सारे परिंदे खुश होंगे, क्योंकि मौसम जो इतना अच्छा हो गया। देखें कितने शौक़ से खा रहे हैं। अब इनको भी डाल देते हैं। इनकी मैंने दोस्तों अभी ये वाले चूज़ों को मैं दोबारा से बाहर निकाल देता हूँ। थोड़ा सा दाना पड़ा था, ये भी इनको डाल देते हैं, क्योंकि अभी तो हवा चल रही है। ये एकदम हवा आई तो मुझे लगा कि हवा ज़्यादा तेज़ होगी, इसलिए मैंने अंदर कर दिया। अब इनको दाना डाल देते हैं, ये बचा है। साथ ही मौसम भी इंजॉय कर लेंगे और दाना भी खा लेंगे। बाकी इन सबको दाना डाल दिया मैंने। और ये जो हमारी ब्लू की फ़ीमेल है, ये मैंने मेल से अलग कर दी है। मैं आपको दिखाता हूँ, देख के आपने माशाल्लाह ज़रूर बोलना है। देखें बहुत ही बड़े साइज़ में फ़ीमेल है माशाल्लाह। दोस्तों बारिश तो कुछ कोई नहीं हुई, सिर्फ हवा ही चलती रही है। अब टाइम हो गया इनका वनडे का, अब इनको हम वनडा डाल देते हैं। दोस्तों वंडा हो गया, इनको हम 150 ग्राम वंडा डालते हैं। 300 ग्राम टोटल वंडा है। और इसके अंदर मिनरल मिक्सचर ऐड करना है 10 ग्राम।
चलें ज़्यादा हो गया, कोई नहीं। अभी इनको डालना है, अच्छी तरह से मिक्स कर देते हैं। और दोस्तों आपने इनकी स्पीडें चेक करनी है। इसको भी पता नहीं है कि वंडा है, इसको भी लेकर आता हूँ। चलो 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 चलो, इसको पता लगा है। अभी दोनों बड़े मज़े से खाएंगे। चेक करें, अब यार हमारी मशीन में चूज़े निकले हुए थे सिन्नेक वाले। ये सिन्नेक के चूज़े, 3 चूज़े निकले हुए हैं और कुछ अंडे हैं, उनको आज 18 दिन हो गए। इनको भी नीचे रख देते हैं। ये वाले हैं अंडे। कितने अंडे? तकरीबन 6 अंडे हैं। इनको नीचे रख देते हैं और जो बच्चे निकले उनको हम ले जाकर मशीन में ब्रूडर के अंदर रखते हैं। एक चूहा नीचे चला गया, इसको भी मैं भी पकड़ता हूँ। चले दोस्तों, ये 3 चूज़े, ये भी सिंगनेक के हैं जो ब्लैक ब्लू हैं, और ये दूसरा लाखे से कलर में। ये इनको चल के मीठा पानी पिलाते हैं क्योंकि इनको तकरीबन 1.5 से 2 दिन हो चुके हैं। बाकी इनको इस साइड पे छोड़ देते हैं और ये खुद ही पीते रहेंगे। ये ले देखें। तो चलें दोस्तों, ये थी हमारी आज की वीडियो। उम्मीद है आप लोगों को अच्छी लगी होगी। हमारी वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब लाजमी करें। मिलेंगे इंशाल्लाह अगले व्लॉग में।